sharp washing machine model ES-Q70ED अभी वॉश हो रहा है। एक मिनट। आवाज आ रहा है चिर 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 करके। इसका गियर बॉक्स लिखे है इसका। पाउडर डाल दिया अभी? नहीं डालने का था अभी। नहीं डालने का? इसमें स्पिन करने का था अभी। स्पिनिंग में जंप मारता पड़ा था ना आप। हाँ, इसपे पाउडर होने से स्पिनिंग में कोई इशू होता है क्या? शॉकअप सर खराब हो जाता है ना। अच्छा, शॉकअप सर खराब होता तभी वो ये करता है। मोहन पे तुम्हारी अच्छा अपना ये वाला बाइक होता है कि फिटिंग लूज है, फट गए। हाँ तो ये भी नवा डाल देना। उसमें जो ऊपर तक का वो चल हुआ। शॉकअप खराब है। जितना फास्ट हिलेगा वो वन बाइक गिर जाएगा। शॉकअप, गियर बॉक्स, बेल्ट और ड्रम टू बॉडी पाइप चारों चीज खराब है इसका।